अब मैं आपको बताऊंगी कि किस तरीके से आपको थर्ड आई का इस्तेमाल करके आपको अपने आप को एक्यूप्रेशर थेरेपी देना है फेस पे, और इससे आप किस तरीके से पॉजिटिव फीलिंग लाएंगे। तो मैं यहाँ पर इस्तेमाल कर रही हूँ बाम का, आप विक्स भी ले सकते हैं। इसको दोनों इंडेक्स फिंगर टिप पे आपको लगाना है इस तरीके से बाम को। थर्ड आई पॉइंट पे आपको बाम अप्लाई करना है और यहाँ से आपको इस पॉइंट को प्रेस करना है थोड़ी देर के लिए। फिर यहाँ से आप इस पॉइंट से लेकर के आप निकलेंगे। यहाँ पर आपको बोलना है मैं खुश हूँ, मैं स्वस्थ हूँ, और इस पॉइंट को आपको 2 मिनट के लिए दबाना है। यहाँ पर आप वापस आएंगे, मैं बहुत खुश हूँ, मैं बहुत स्वस्थ हूँ, मैं बहुत खुश हूँ, मैं बहुत स्वस्थ हूँ। ये पॉइंट्स को दबाने से अगर आपको माइग्रेन की प्रॉब्लम है तो वो भी ठीक होगी, अगर आपको हेड पेन है तो वो भी ठीक होगा। और रेगुलर आपको थर्ड आई पॉइंट से आपके माइंड में पॉजिटिव वाइब्स भी जाएगी और इससे आपका कंसंट्रेशन और मेमोरी भी बढ़ेगी। और रेगुलर अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो आपको रात को नींद भी बहुत अच्छी आएगी और थकान भी दूर होगी। इसके बाद आपका ये बाम जो यूज़ किया हुआ है आपको इस पॉइंट पे प्रेस करना है और दोनों से आपको इनहेल करना है ताकि आप गहरी लंबी सांस लेकर के ऐसे लीव करना है। आप जब गहरी लंबी सांस लेंगे तो आपका ऑक्सीजन लेवल बढ़ेगा और आपको जो सर्दी खांसी, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि बैक्टीरिया है तो आप एक चीज़ समझिएगा कि जो बैक्टीरिया है वो साइनस पॉइंट्स के अंदर जाकर के अपना नाक के पास से बैक्टीरिया आप इनहेल करते हैं तो उसी को ही आपको काटना है। अगर आप रेगुलर बेसिस पे ये बाम का इनहेल रात को करते वक्त सोते हैं तो आपको एक चीज़ ये रहती है कि अगर आप दिन भर में कुछ भी आपने काम किया है या अगर आप किसी के संक्रमण में आए हैं या कुछ भी हुआ है तो इस तरीके से इनहेल करने में आपको ठंडक भी मिलती है और साथ में वो बैक्टीरिया जो वायरस है वो वहीं नाक पे कट जाता है। तो इस तरीके से आपको रेगुलर सांस लेना है और इससे आपके लंग्स भी स्ट्रॉन्ग होते हैं। इस पॉइंट को प्रेस करके रखना है, सांस लेनी है, छोड़नी है। अब उसके बाद हम कान के दोनों पीछे जो पॉइंट्स हैं उनको अपन प्रेस करके रखेंगे। इसमें अगर आपको कभी दाढ़ का दर्द है या थ्रोट इन्फेक्शन है उससे आपको क्योर मिलेगा। आपको ऐसे घुमाना है, पीछे लेके जाना है, फिर आगे लाना है, घुमाना है, पीछे लेकर जाना है, फिर आगे लाना है, घुमाना है, पीछे लेकर जाना है, फिर आगे लाना है, घुमाना है, पीछे लेकर जाना है, फिर आगे लाना है। आपको सारे पॉइंट्स पे 2 to 3 मिनट्स तक इस तरीके से रेगुलर रात को सोने से पहले मसाज करना है। अगर आप दिन में सो रहे हैं तो आप दिन में भी इस मसाज को कर सकते हैं। अगर आपको घबराहट हो रही है या आपको ऐसा लग रहा है कि आपका ऑक्सीजन लेवल डाउन हो रहा है या आपको किसी प्रकार का डर लग रहा है तो आप इस को यहाँ पर इस पॉइंट को आपके थंबनेल के यहाँ पर आप रेगुलर प्रेस कीजिए ताकि आपकी घबराहट दूर होगी। और रेगुलर अगर आप इसको प्रेस करते रहेंगे तो आपको बहुत आराम मिलेगा। और दिन भर में अगर आप अपनी जो फिंगर्स हैं उनके जो थंब पॉइंट्स हैं उनको आप दबाएंगे तो जो साइनस पॉइंट्स हैं उनको आप खोल पाएंगे। तो रेगुलर आपको दिन भर में इस तरीके की एक्सरसाइजेस करनी है। इन एक्सरसाइजेस करने के लिए आपको खड़े होने की या कोई ऐसी आपके शरीर को बहुत ज़्यादा कष्ट देने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आप इस तरीके के पॉइंट्स प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे कि आपकी बॉडी के अंदर पॉजिटिव चेंजेस आ रहे हैं, आपके माइंड के अंदर पॉजिटिव चेंजेस आ रहे हैं
और क्योंकि हमारे जो बॉडी के पूरे पार्ट्स हैं वो सारे हमारे हैंड से, फुट से एंड हमारे माइंड पॉइंट से सारे अटैच्ड होते हैं। तो इस तरीके की अगर आप अपने आप को थेरेपी देंगे तो आप अपने सारे पॉइंट्स को खोल पाएंगे, आप पॉजिटिव रहेंगे। आपके पास में बड़ी से बड़ी बीमारी आप एक्यूप्रेशर पॉइंट्स के माध्यम से खोल सकते हैं। दिस इज़ द बेस्ट फर्स्ट एड यू कैन गिव इट टू योर सेल्फ, बिकॉज व्हेन वी वर इन एयरलाइन वी यूज्ड टू we were taught these acupressure points, because अगर आप कभी ऐसे पैंडमिक सिचुएशन में हो जहाँ पर आप इमीडिएट डॉक्टर के पास नहीं जा पा रहे हो, तो उस टाइम पे आपको फर्स्ट एड अपने आप को देना है। दिस कम्स अंडर सेल्फ केयर। तो प्लीज़ अपने आप को प्रोटेक्टेड रखिए और इस तरीके की थेरेपीज़ आप लेते रहिए। हम इसकी वर्कशॉप्स भी लगाएंगे, आप तक पहुँचेंगे और टाइम बीइंग तक हम आपसे इस वीडियोज़ के माध्यम से हम आपको हम आपके पास रेगुलर पहुंचेंगे। अगर आपको हमारे से किसी बीमारी के लिए स्पेशलाइजेशन में अगर आपको हमसे बात करनी है, किसी बीमारी के लिए अगर आपको एक्यूप्रेशर पॉइंट की बात करनी है, तो आप हमको मैसेज कर सकते हैं आपकी मुस्कान जन जागृति समिति पे, और मेरा नंबर है 7974566160। आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं एंड आई विल गेट बैक टू यू। If not possible personally, we can contact through email and as well as the online process. But please stay safe, stay healthy। और मैं एक बात बहुत इम्पॉर्टेंट आपको बोलना चाहूँगी कि प्लीज़ लोगों को डराना बंद करिए। कोरोना, आज कोविड जो है वो बीमारी से ज़्यादा डर बन चुका है। हमें इस डर को निकालना है बाहर और इस डर के ऊपर आना है, और लोगों को प्लीज़ डराना बंद करिए। अगर आप किसी से पूछते हैं कि आप कैसे हैं, तो आप उनसे ये पूछिए आज आपने क्या सीखा, आज आपने क्या खाया, व्हाट वाज हेल्दी इन योर डाइट, how was your day, what did you do the entire day। please don't ask or share any negative news to anybody। और कोई भी बुखार या कोई भी वायरल इन्फेक्शन या अगर आपके शरीर में कोई भी परेशानी अगर आ रही है तो वो हर बार कोविड नहीं है। प्लीज़ अपने लोगों को डराना बंद कीजिए, क्योंकि अभी जो हमारे पास काउंसलिंग केसेस आ रहे हैं उसके अंदर मैक्सिमम जो सिचुएशन है वो डर की बनी हुई है। उस डर को हमको बाहर निकालना है। तो आपको अपने दोस्तों को ये बोलना है कि हम आपके साथ में हैं। प्लीज़ आप हमसे कांटेक्ट कीजिए। आपकी मुस्कान आयुर्वेदिक केंद्र, आपकी मुस्कान जन जागृति समिति आप लोगों की सेवा में हरदम हाजिर है। थैंक यू। बने रहिए आपकी मुस्कान जन जागृति समिति के साथ और इस तरीके के वीडियोज़ देखते रहिए। अपने आप को और अपने समाज को जागरूक कीजिए और नया हिंदुस्तान और नया इंदौर बनाने में हम सबका सहयोग कीजिए। धन्यवाद।